अस्सलाम वालेकुम, मैं थोड़ा अपना भीरा बग्गू कबूतरबाज ते दोस्तों अज तो कुछ शौक करवाने पे फज्जर नाल कबूतर खोली खड़े हैं। वही रमज़ान शरीफ का महीना है माशाअल्लाह, ते थोड़ा जिहा टाइम पास थी वेंदे ते जिमें कि तुस तो पता है मस्ती का मौसम है, मतलब कबूतर बहु मस्ती करेंदे पैन निकलते पैन ते ई वास्ते नवे कबूतर मेरी सलाह मनाए तो ना खुलाए। मैं आप भी नवे क्या नहीं खोली खड़ा जे मेरे घर के पक्के हैं वो खोली खड़ा। देखो दोस्तों ये गुटकदे देखो, ये देखो लाल को देखो, फुल मस्ती का मौसम है। ये देखो इको देख सकते वे, डोगरे को रत्ते डोगरे को देख सकते वे। तो दोस्तों तेरे वास्ते इतनी वीडियो बने ना, लाइक एक दू ये कोई दोस्तों कसम नाल दिल दुख दे। तारे वास्ते इतनी चंगिया चंगिया वीडियो बने ना, कबूतरों का शौक करे ना तो तुसा देख के उत्ते कर देने वे। दोस्तों लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो, शेयर भी करो, बात दोस्तों को शौक करवे सूँ इंशाल्लाह। ते ये देखो मस्ती का मौसम है, कबूतर पकड़े भी सेंडू। आज फजर नाल मेरा दिल ही में उठा, मैं कि चलो आज कबूतर खोल के दे दें सवेर नाल, क्या रूटीन है। ये देखो इतनी मस्ती की वदन कबूतर। मेरी सलाह मनाया था अपने नवे कबूतर न खुला। ये देखो पट्ठे भी गुटकदे वदन। ये देखो दोस्तों दू कबूतर पकड़े भी से माशाल्लाह, वो भी तो उन्हें का शौक करवाने आए हैं। चंगे तक है नहीं इतने, मतलब बस सही हैं, दुरुस्त हैं। एक मुद्दा था गिरदान कबूतर पकड़े से, एक मुद्दा था गिरदान कबूतर पकड़े से। वो भी तो दिखे ना, वो भी मस्ती में चाल थे, बस कबूतर तलते हैं। ये देख सकते वे माशाल्लाह कबूतर भुखे भी रखी खड़े हैं, वाल भी इतनी मस्ती कराने पैन। ये देखो दोस्तों ये नीला खाल वधे जरा तो दिखाया असें पकड़िया असें। ये देखो गुटकदे देखो दोस्तों। और तो कबूतर दिखाऊँ चा, शौक करवाऊँ चा जरे पकड़े से माशाल्लाह। ये देखो ये दोस्तों काला चीना कबूतर बैठे ए मुँह देंदा है, मस्ती चाल थे। ते ये देखो काली वांग भी पाती वदे लड़ाया कबूतर आई मेरे नाल शाम को भिड़ेदा खड़ा लड़दा खड़ा, बस हुण मस्ती च लथा है। ते दोस्तों जेरे वेले लथे बस एक बैन लड़न पै गए उन वाले मेरा मोबाइल दोस्तों चार्जिंग ते लगा पिया, नहीं तो मैं वीडियो बनावा तुहाडे वास्ते। ते ये दोस्तों ये अज ये भी मस्ती च आए कबूतर, ये भी एक सावी वांग पाती वदे। ये देखो ये पकड़े बैठे। ये देखो बस सही है कबूतर। अपने दोस्त भिरा को देसूँ आसी बात वीडियो बने सूँ दी भी। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, लाइक करो इंशाल्लाह। वाल तो जेरे वेले कबूतर आला सी हुण उन वाले वीडियो बने सूँ इंशाल्लाह। तो शौक तक करवाने हैं बस। मैं आधा भिरा खुश थी मैंने देखें। ये देखो रत्ता खाल है, ये कल एक बंदा गिनता वाल मैं नहीं बेचा। उमें सारे इधो नवे मुदई आते पैन तो मैं दसावा चा। ये जिता झंडा लगा खड़े इथई नवे कबूतर रखते पैन। ये दोस्तों ये झंडा लगा खड़े वे देख सकते वे, इथई नवे कबूतर बाज आते पैन भिड़ावन वास्ते। चातियान कबूतर तकरीबन आदम 60-70 कबूतर का सेट है इंशाल्लाह। वह शुगर लगसी भिरामे को दिखे सूँ, भिरामे को दिखे सूँ ते शौक करवे सूँ। बड़ा मज़ा आसी दोस्तों लड़ांद वेले। ते ये देख सकते वे इंशाल्लाह। चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। तो चंगी वीडियो का शौक करवे सूँ, कबूतरों का शौक करवे सूँ चंगी वीडियो बना के। ते बस हुण बंद करें दे पे। ये देखो एक काला जंग वाला वेचा असें माशाल्लाह, वाल है साडा 5 कबूतर वेचे असें, एक कबूतर वाल है। ये देख सकते वे, ये देखो
या एडू ऑस्ट्रेली खालन उतो को ऑस्ट्रेलिया खालन का शौक भी करवाया असें। ये देखो